वेलकम टू नवनीत यादव 33 चैनल में आप लोग को स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक या किसी भी प्रकार का आप लोग सोशल मीडिया ऐप पर कॉमेडी वीडियो जब बनाते हैं उसमें फनी साउंड कैसे लगाते हैं। तो मेरा वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर मेरा चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल कर लीजिएगा। चलिए अब बात करने वाले हैं फनी साउंड कहाँ से डाउनलोड करेंगे और कैसे लगाएंगे। तो फेसबुक और इंस्टाग्राम या किसी भी प्रकार का फनी साउंड लगाते हैं तो आपका वीडियो क्वालिटी बढ़ जाता है। मेरा वीडियो लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। जय श्री राधे, गुड मॉर्निंग दोस्त, आप लोग को मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज हम बताने वाले हैं आप लोग को कॉमेडी वीडियो, किसी भी प्रकार का वीडियो, उसमें फनी साउंड लगाने के बाद वीडियो का क्वालिटी कुछ बढ़ जाता है। तो आप लोग को सबसे पहले फनी साउंड को कहां से डाउनलोड करना इसके बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले आप लोग क्रोम या गूगल को ऑन कर लीजिएगा। तो क्रोम को गूगल या कुछ भी का आप लोग ऑन करने के बाद आप लोग यहाँ पर सर्चिंग में आ जाना है। सर्चिंग में आने के बाद फाइनली दोस्त मेरा वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। बट वीडियो को आगे पीछे मत करके देखिएगा, शुरू से अंत तक देखिएगा, समझ पाइएगा। जैसे कि सर्च में आ गए हैं, इसमें हमको लिखना है फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड, लिख के इसमें सर्च करना है। सर्च करने के बाद आप लोग यहाँ पर दिख रहा होगा सबसे तीसरा वाला लाइन पे यहाँ पर दिख रहा होगा, देख लीजिए। इसी पर आप लोग को टैप करना है। फाइनली दोस्त इस पर टैप करने के बाद आप लोग को थोड़ा देर के लिए वेटिंग करना है, क्योंकि देख लीजिए ये आ गया। आने के बाद इस पर देखिए, टैप करने के बाद देखिए कितना अच्छा फनी साउंड लग रहा है। इधर उधर करने से और आपको फनी साउंड मिल जाएगा, देख लीजिए। डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले इसको थोड़ा देर से टैप करके देखेंगे कैसा कैसा फनी साउंड है। सभी अपना अपना वीडियो के हिसाब से आप लोग इसमें से फनी साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए कितना इंटरेक्टिव है। इसके लिए आप लोग को देख लीजिए, यहाँ पर लिखा होगा कॉपी करने का ऑप्शन दिया हुआ, देख लीजिए। इस जगह आप लोग कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद आप लोग वीडियोमेट में जाकर आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, जिससे कि आपको कॉपीराइट नहीं आएगा। एक और देख लीजिए, डाउनलोड में लगा दिए हैं, देख लीजिए कितना अच्छा फनी साउंड लग रहा है इसमें। देखिए ये वीडियो डाउनलोड करने के लिए देखिए कितना अच्छा लग रहा है। ये सब फनी साउंड डाउनलोड करने के लिए आप लोग को कुछ नहीं करना है, टैप करना है। टैप करने के बाद आप लोग को यहाँ से सेव कर लेना है। सेव करने के बाद देख लीजिए यहाँ पर लिखा भी है, डाउनलोड का ऑप्शन भी दिया हुआ है। फाइनली दोस्त देखते हैं हम डाउनलोड करके आपकी नज़र के सामने। थोड़ा देर के लिए वेटिंग करेंगे। वेटिंग करने के बाद देखिए दोस्त फाइनली दोस्त ये डाउनलोड हो गया है। इसको ओपन करके देखते हैं। ये सब आप लोग को फनी साउंड इसमें देखने को मिलेगा। बहुत ही सारे फनी साउंड हैं, जो आप लोग को पसंद आएगा देख लीजिए। देखते रहिए मेरा वीडियो लास्ट तक। देखिए ये सब फनी साउंड आप लोग को डाउनलोड करना है। डाउनलोड कहाँ करना है तो आप लोग को बता ही दिए, यहाँ से डाउनलोड करना और यहाँ से कॉपी करना है, यहाँ शेयर करना है। इतना काम करने पर आप लोग को कुछ नहीं करना है। टाटा गुड बाय गया। करने के बाद आप लोग को यहाँ पर दिख रहा होगा एक और ऐप जो वीडियोमेट होगा, वीएन में जाकर आप लोग को पहले फनी साउंड कॉमेडी वाला सेट कर लेना है। उसके बाद इसमें एडिटिंग के समय आप लोग एडजस्ट करके सेटिंग करके एडिटिंग करके आप लोग वीडियो डालिएगा तो देखने में अच्छा लगेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।